इंजन कंप्रेसर टेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपको बैटरी का वोल्टेज चेक करना है। 12 वोल्ट बैटरी वोल्टेज होनी चाहिए। उसके बाद आपको ऑयल लेवल चेक करना है। ऑयल लेवल मैक्सिमम पॉइंट तक होना चाहिए। और आपको एयर फिल्टर चेक करना है। एयर फिल्टर आपका क्लीन होना चाहिए, कहीं से ब्लॉकेज ना हो। फ्यूल का जो फ्यूल पंप का रिले है उसको निकाल देना है, रिमूव कर देना है, क्योंकि जैसे इग्निशन ऑन करेंगे तो यहाँ पे फ्यूल आ जाएगा। अगर रिले लगा रहेगा तो अब हमारा कट ऑफ हो गया है, फ्यूल नहीं आएगा। फर्स्ट आपको इग्नेटर रिमूव कर लेना है और इसका स्पार्क प्लग रिमूव कर लेना है। और अभी मैं ये टूल फर्स्ट उसमें लगाया हूँ सिलेंडर में। फर्स्ट सिलेंडर का हम इसका कंप्रेसर का टेस्ट करेंगे, तो चलते हैं टेस्ट करते हैं। सिलेंडर फर्स्ट, सिलेंडर सेकंड, सिलेंडर थर्ड, कंप्रेसर टेस्ट।